वालेकुम गाइस, आज हम आपके लिए इन्फिनिक्स स्मार्ट 7 इसकी अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। ये बहुत ही शानदार फ़ोन है। इसमें बैटरी जो है 5000 mAh बैटरी है इसकी। उसके बाद फिंगरप्रिंट एंड फेस है। उसके अलावा इसमें 13 मेगापिक्सल एक्स्ट्रा क्लियर ऑल कैमरा है और इसमें 7 GB और 3 GB एक्सटेंडेड रैम है। बहुत ही शानदार फ़ोन है। इसमें प्रोसेसर हेलो A22 का प्रोसेसर लगा हुआ है और जो इसका डिस्प्ले है वो 6.6 इंच इसका डिस्प्ले है और बहुत ही कम प्राइस में इन्फिनिक्स का स्मार्ट 7।